लास्ट वीडियो ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਸੀ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਮੀਨ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਮੀਡੀਅਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਫਾਰਮੂਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸੇਮ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਲਾਸਟ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਫਾਰਮੂਲਸ। ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਮੀਨ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਸੀ ਸਮਿਸ਼ਨ ਐਕਸ ਆਈ ਮਾਈਨਸ ਐਕਸ ਬਾਰ ਮੋਡ ਅਪੋਨ ਐਨ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਮੀਡੀਅਨ ਤੋਂ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਬਸ ਐਕਸ ਬਾਰ ਨੇ ਰਿਪਲੇਸ ਕਾਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਮੀਡੀਅਨ ਦੇ ਨਾਲ। ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਸੇਮ ਰਹੇਗਾ, ਬਸ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੀਨ ਨਿਕਾਲ ਲਿਆ ਸੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੀਡੀਅਨ ਨਿਕਾਲਣਾ ਹੈ। ਸੋ ਫਸਟ ਅਸੀਂ ਕਿਆ ਨਿਕਾਲਣਾ ਹੈ? ਮੀਡੀਅਨ। ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਡਾਟਾ ਗਿਵਨ ਹੈ, ਮੀਡੀਅਨ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਸੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਟੌਪਿਕ ਮੀਡੀਅਨ ਵਾਲਾ। ਸੋ ਮੀਡੀਅਨ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਸੀਰੀਜ਼। ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲ ਸੀਰੀਜ਼ ਦਾ ਮੀਡੀਅਨ ਨਿਕਾਲਣ ਦੇ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਫਸਟ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ? ਸੀਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਅਸੈਂਡਿੰਗ ਆਰਡਰ ਚ ਅਰੇਂਜ ਕਰੀਦਾ ਹੈ। ਬਟ ਸਾਡੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇਖੋ ਆਲਰੇਡੀ ਅਸੈਂਡਿੰਗ ਆਰਡਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੈ। ਠੀਕ, ਸੋ ਇਹਦਾ ਮੀਡੀਅਨ ਨਿਕਾਲੋ। ਮੀਡੀਅਨ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੈ ਐਨ ਪਲੱਸ 1 ਬਾਈ ਟੂਥ ਆਈਟਮ। ਅਗਰ ਸਾਡੀ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਆਡ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀਆਂ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਹੈ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 ਹੈ ਦ ਨੇਵਲ ਆਫ ਫਾਰਮੂਲਾ। ਵੈਸੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਾਇਰੈਕਟ ਵੀ ਇਹਦਾ ਮੀਡੀਅਨ ਆ ਜਾਏਗਾ ਨਿਕਾਲਣਾ, ਬਿਕੋਜ਼ 9 ਵੈਲਿਊਜ਼ ਹੈ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਹੜਾ ਮੀਡੀਅਨ ਹੈ ਉਹ ਡਾਟਾ ਨੂੰ 2 ਇਕੁਅਲ ਪਾਰਟਸ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਹਦੇ 2 ਇਕੁਅਲ ਪਾਰਟਸ ਕਰ ਲਓ, 9 ਟਰਮਸ ਹੈ, 4 ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਕਰ ਲਓ 1, 2, 3, 4, ਐਂਡ 4 ਤੁਸੀਂ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ, ਦੈਨ ਜਿਹੜੀ ਮਿਡ ਵੈਲਿਊ ਹੋਏਗੀ ਉਹੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਆ ਆ ਜਾਏਗਾ, ਮੀਡੀਅਨ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵਾਲਾ ਫਾਰਮੂਲਾ, ਸੋ ਇਹ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸਾਰੇ ਫਾਰਮੂਲਾਸ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਮੀਡੀਅਨ ਦੇ। ਠੀਕ, ਸੋ ਇਹ ਆ ਜਾਏਗਾ ਐਨ ਕਿੰਨਾ ਹੈ, 9 ਪਲੱਸ 1 ਬਾਈ ਟੂਥ ਆਈਟਮ, ਦੈਟ ਇਜ 10 ਬਾਈ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਆ ਆ ਜਾਏਗੀ, 5th ਆਈਟਮ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਫਾਰਮੂਲੇ ਨਾ ਦੇਖੀਏ ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 5th ਆਈਟਮ ਹੀ ਕਿਆ ਆਏਗੀ, ਮੀਡੀਅਨ। ਔਰ ਡਾਇਰੈਕਟ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਫਾਰਮੂਲਾ ਨਾ ਲਗਾਈਏ ਡਾਇਰੈਕਟ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਹਦਾ ਮੀਡੀਅਨ ਕਿਆ ਆ ਰਿਹਾ, 40। ਸੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੀਡੀਅਨ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜਾਏਗਾ, 40। ਠੀਕ, ਸੋ ਮੀਡੀਅਨ ਆ ਜਾਏਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 40। ਨਾਓ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਮੀਡੀਅਨ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਫਾਈਂਡ ਕਰਾਂਗੇ ਐਕਸ ਆਈ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ 20, 22, 25, 38, 40, 50, 65, 70, 75। ਨੈਕਸਟ ਅਸੀਂ ਨਿਕਾਲਾਂਗੇ ਐਕਸ ਆਈ ਮਾਈਨਸ, ਲਾਸਟ ਅਸੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਮੀਨ ਤੋਂ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਐਕਸ ਬਾਰ ਆਇਆ ਸੀ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਮੀਡੀਅਨ ਤੋਂ ਨਿਕਾਲਣਾ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਕਿਆ ਆਏਗਾ, ਐਮ, ਵਿਚ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲਸ ਟੂ ਐਕਸ ਆਈ ਮਾਈਨਸ, ਮੀਡੀਅਨ ਕਿੰਨਾ ਆ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 40। ਸੋ ਅਸੀਂ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਐਕਸ ਆਈ ਚੋ 40 ਮਾਈਨਸ ਕਰਨਾ ਹੈ, 20 - 40 ਮੋਡ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲਸ ਟੂ 20। ਸੋ ਸਾਰਿਆਂ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ 40 ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਸੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨੈਕਸਟ ਕਰਕੇ ਆ ਜਾਏਗਾ 18, 15, 2, 0, 10, 25, 30, 35। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਐਂਟਰੀਜ਼ ਨੂੰ 40 ਨੂੰ ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਲਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੋਡ ਲੈ ਕੇ ਇਹ ਵਾਲੀਆਂ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਆ ਗਈਆਂ। ਦੈਨ ਸਾਡਾ ਨੈਕਸਟ ਸਟੈਪ ਕਿਆ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਸਿੰਪਲ ਹੈ, ਬਸ ਐਕਸ ਆਈ ਚੋ ਐਮ ਹੀ ਮਾਈਨਸ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਦੈਨ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਲਗਾ ਦਿੱਤਾ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਮੀਡੀਅਨ। ਸੋ ਫਾਰਮੂਲਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਆ ਹੈ, ਸਬਮਿਸ਼ਨ ਐਕਸ ਆਈ ਮਾਈਨਸ ਐਮ ਡਿਵਾਈਡਿਡ ਬਾਈ ਐਨ, ਇਹਦਾ ਸਮ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਸਬਮਿਸ਼ਨ ਐਕਸ ਆਈ ਮਾਈਨਸ ਐਮ, ਸੋ ਇਹਦਾ ਸਮ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ 155। ਠੀਕ, ਸੋ ਅਸੀਂ ਸਬਮਿਸ਼ਨ ਕਰ ਲਿਆ, ਵੈਲਿਊ ਫਿਲ ਕਰੋ, ਸਮ ਆਫ ਐਕਸ ਆਈ ਮਾਈਨਸ ਐਮ ਮੋਡ ਕਿੰਨਾ ਆ ਰਿਹਾ, 155 ਡਿਵਾਈਡਿਡ ਬਾਈ ਨੰਬਰ ਆਫ ਟਰਮਸ 9। ਸੋ ਸਾਡਾ ਸੋਲਵ ਕਰਕੇ ਆਨਸਰ ਆ ਜਾਏਗਾ 17.22। ਠੀਕ, ਨੈਕਸਟ ਅਸੀਂ ਕਿਆ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਕੁਐਸਚਨ ਚ, ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਮੀਡੀਅਨ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ, ਐਂਡ ਅਸੀਂ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ। ਸੋ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਆਫ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਅਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਫਾਈਂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਆਫ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਮੀਡੀਅਨ, ਤੁਸੀਂ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਫਾਈਂਡ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿੰਨੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ 17.22। ਇਸ ਵੈਲਿਊ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਦੇਣਾ ਮੀਡੀਅਨ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਆਫ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਮੀਨ ਤੋਂ ਨਿਕਾਲਣਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮੀਨ ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ,
मीडियन नाल कर रहे हैं, सो मीडियन नाल डिवाइड कर देंगे, मीडियन आ रहा है साढ़े को 40, सो साडा आंसर आ जाएगा 0.43। सो सिंपल है, जिदा असी मीन किया है उदा ही मीन डेविएशन फ्रॉम मीडियन ही आएगा ताडा। ठीक है, बस चेंज ये है कि उत्थे मीन निकालांगे, इत्थे असी मीडियन निकालांगे। ठीक, नेक्स्ट है फॉर डिस्क्रीट सीरीज, एक्स आई गिवन है, एफ आई गिवन है, असी निकालना है मीन डेविएशन फ्रॉम मीडियन। सो फर्स्ट असी इवेलुएट करांगे मीडियन। मीडियन असी डिस्क्रीट सीरीज लई करन लई सानू एक कॉलम होर चाहिए है, कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी। सो फर्स्ट असी कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी टेबल जनरेट करांगे इत्थे। यस, कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी 8, प्रीवियस वाली ऐड होके 8 6 14, देन तुहाडे कोल आ जाएगा 16, 18, 20, 26, और एदा एडिशन भी क्या आएगा, एन 26 ही आएगा, सेम ही आएंगे। ठीक, कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी आ गया। बस सानू डिस्क्रीटली कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी टेबल ही चाहिए सी। नेक्स्ट असी एन बाय टू, बाकी टेबल असी बाद च कंप्लीट करते हैं मीन डेविएशन वाला, पहला असी मीडियन निकाल रहे हैं। मीडियन लिए असी एन बाय टू करते हैं। एन बाय टू साढ़े को आ रहा है, एन साढ़े को कितना है 26/2, विच इज इक्वल्स टू आ रहा है साढ़े को 13। सो हम 13 नूं असी अपने कॉम्युलेटिव फ्रीकुएंसी टेबल विच लाई करवाना है। 13 कित्थे लाई कर रहा है, 13 तो एक ज्यादा वो आ रही 14। सो 14 दे कोरेस्पोंडिंग जो एक्स दी वैल्यू होएगी वो साडा क्या आ जाएगा, मीडियन आ जाएगा। देयरफॉर साडा मीडियन क्या आया, मीडियन इज 7। सो इच दा डायरेक्ट असी चूज कर सकते हैं, मीडियन आ जाएगा 7। नाउ असी हुण अपना टेबल कंप्लीट कर लांगे। असी एक्स आई माइनस मीडियन करना है, दैट इज इथे मीडियन साडे कोल किन्ना है 7, मतलब एक्स आई चो असी 7 माइनस करना है। ए वाला रहा एक्स आई वाला कॉलम, एक्स आई विचो 7 माइनस करो, 5 - 7 -2 मॉड करके हो जाएगा +2। सिमिलरली 7 - 7 0, 9 - 7 2, 10 - 7 3, 12 - 7 5, एंड 15 - 7 इज 8। देन असी मल्टीप्लाई करना, बिकॉज जदों डिस्क्रीट सीरीज आती है एफ आई आ जाती है, एफ आई लिए असी क्या करते हैं इन्हों दोनों कॉलम्स नू मल्टीप्लाई, फॉर्मूले दे भी सिर्फ एक ही चेंज आता है। इंडिविजुअली ओनली एक्स आई माइनस एम का समीशन लैंने, बट डिस्क्रीटली एफ आई ना मल्टीप्लाई करके लैंने। सो इतने आ जाएगा एफ आई एक्स आई माइनस एम। हाँ जी, इन्हों दोनों कॉलम्स नू मल्टीप्लाई करो, 16 0 4 6 10 48। सो समिशन चाहिए सानू, समिशन एफ आई एक्स आई माइनस एम। सो समिशन साढ़े को आ जाएगा 84। एम रिप्रेजेंट मीडियन। ठीक, सो नेक्स्ट साढ़े को मीन डेविएशन निकालना है। मीन डेविएशन अबाउट मीडियन वो आ जाएगा 1/N आ जाएगा। समिशन समिशन साडे कोल आएगा एफ आई एक्स आई माइनस एम, ताडा मीन वाला ही फॉर्मूला सारा आएगा। ठीक है, बस उथे मीन यूज हो रहा, इथे मीडियन। समिशन किन्ना आ रहा 84, कैपिटल एन है 26। सो आंसर इज 3.23 नियरली, अप्रोक्सीमेटली यही आंसर आएगा ताडा। ठीक, हुण इह तां होया डिस्क्रीट सीरीज लई। लास्ट एग्जाम्पल है साडे कोल फॉर कंटिन्यू सीरीज। यस, असी कोई एग्जाम्पल ले लैने कंटिन्यू सीरीज दी। क्लास इंटरवल 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40, 40। कोरेस्पोंडिंग फ्रीक्वेंसी साडे कोल है 4 6 10 20 10 6 4। यस, असी कॉन्टीन्यू सीरीज एक एग्जाम्पल ले ली। हुण असी पहला फर्स्ट मीडियन निकालना। मीडियन निकालने लिए फर्स्ट असी कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालांगे। कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या आ जाएगी साडे कोल, सॉरी इत्थे पहले एक एक्स आई भी निकालना पैना सानू। एक्स आई आ जाएगा, चलो पहले कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी निकाल लेंगे। कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी आ जाएगी 4 10 20
40, 50, 56, 60। और असी इत्थे मिड वैल्यूज निकालनी है, असी एक्स आई भी सानू चाहिए है, सो वो भी निकाल लांगे। असी इत्थे एक्स आई साडे कोल आ जाएगा 15, मिड वैल्यू ऑफ दिस इंटरवल। मिड वैल्यू किधर निकालते हैं, अपर लिमिट प्लस लोअर लिमिट डिवाइडेड बाय 2, किन्ना आ जाएगा 30/2 इज 15। सिमिलरली 25, 35, 45, 55, 65 एंड 75। पहला असी मीडियन निकालांगे, मीडियन ले फिर असी क्या करांगे, एन बाय टू। यस असी एन बाय टू निकाल लेना। एन बाय टू पहला एन देखो है किन्ना साडे को, सम ऑफ फ्रीक्वेंसी साडे को आ रहा है एन इज जिन्नी कॉम्यूलेटिव फ्रीक्वेंसी लास्ट है 60। सो असी एन बाय टू निकालिया विच इज इक्वल्स टू 60/2 विच इज 30। 30 नू तुसी अपने कॉम्यूलेटिव फ्रीक्वेंसी कॉलम च देखना, 30 तो एक ज्यादा लेनी है 40। ठीक है, सो 40 दे कोरेस्पोंडिंग जो साडा क्लास इंटरवल होएगा वो साडी क्या बनेगी, मीडियन क्लास। सो मीडियन क्लास क्या आ रही है, 40 to 50। मीडियन क्लास, मीडियन दा वैसे लॉजिक सारा सी पुराना ही रिवाइज कर रहे जो असी मीडियन पहला कर चुके हैं। कंटीन्यूअसली असी मीडियन दा फॉर्मूला लगाने हैं। मीडियन दा फॉर्मूला क्या है, एल प्लस एन बाय टू माइनस सी एफ अपॉन एफ इंटू एच। एल मतलब लोअर लिमिट 40, एन बाय टू असी निकाल लिया 30। कॉम्यूलेटिव फ्रीक्वेंसी असी केड़ी लेनी हुंदी है, जस्ट प्रिसीडिंग द मीडियन क्लास। ये साड़ी मीडियन क्लास है ना, ये वाली मीडियन क्लास है, ये उदी फ्रीक्वेंसी है, और कॉम्यूलेटिव फ्रीक्वेंसी असी एक पिछे वाली चूज करते हैं। सो इतने कॉम्यूलेटिव फ्रीक्वेंसी 20, एफ असी कोरेस्पोंडिंग ही लेंदे हैं 20 इंटू एच। क्लास साइज किन्ना है 10, 10 10 का डिफरेंस आ रहा है। सो असी मीडियन निकाल लांगे, साडा मीडियन आ जाएगा 40 प्लस 10 अपॉन 20 इंटू 10। सो सॉल्व करके साडा आंसर ये आ जाएगा 45 आ जाएगा। ठीक है, सो मीडियन साडे कोल आ जाएगा 45। हुण असी अपना टेबल प्रिपेयर करांगे। यस असी निकालना है हुण एक्स आई माइनस मीडियन। मीडियन साडे कोल किन्ना आया 45, सो असी एक्स आई माइनस 45 निकालना है। यस निकालो, एक्स आई वाला टेबल ए रहा, 15 चो 45 माइनस किते आ जाएगा साडे को -30। सो +30 लिखांगे, नेक्स्ट आ जाएगा माइनस करके 20, 35 चो 45 -10, सो +10 हो जाएगा 0, 10, 20, 30 एंड लास्ट असी करना है एफ आई एक्स आई माइनस एम। तुसी एफ आई वाले नू इहदे नाल की कर देना है, मल्टीप्लाई। सो असी 4 नू 30 ना कीता 120, 6 नू 20 ना कीता 120, 100, 0, 100, 120, 120 एंड लास्ट से असी इहदा की लेना है, समिशन। सो सम करके साडे कोल आ जाएगा 680 एंड तुसी हुण फॉर्मूला यूज करना अपना मीन डेविएशन दा। देयरफॉर मीन डेविएशन दा फॉर्मूला उही लगेगा जो असी डिस्क्रीट च लगाया है। मीन डेविएशन अबाउट मीडियन समिशन एफ आई एक्स आई माइनस मीडियन अपॉन कैपिटल एन। सो ये समिशन साडे कोल आया 680, कैपिटल एन है 60। सो सॉल्व करके साडे को आ जाएगा 11.33, ए आ जाएगा साडे कोल इहदा आंसर। सो स्टूडेंट सिमिलरली असी मॉड करांगे, ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਮੀਡੀਅਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੋਡ ਹੈ। ਸੋ ਸਮ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਟਰਾਈ ਕਰਨੇ, ਬਿਕੋਜ਼ ਮੈਂ ਮੋਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਕੱਢਣਾ ਦੱਸ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ। ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮੀਡੀਅਨ ਮੀਨ ਵੀ ਦੱਸਿਆ, ਸੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੋਡ ਨਹੀਂ ਕੱਢਣਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਦੈਨ ਉਹ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੀਵੀਅਸ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇਖ ਸਕਦੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਡ ਦੱਸਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿਵੇਂ ਨਿਕਾਲਦੇ ਹੈ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਮੋਡ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਮੀਨ ਡੇਵੀਏਸ਼ਨ ਫਰੋਮ ਮੋਡ, ਉਹ ਟੌਪਿਕ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਦੀ ਵੀ ਹੈਲਪ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਠੀਕ ਹੈ, ਥੈਂਕ ਯੂ।